अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना। भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भैया मेरे छोटी बहन। पागल बंदर, कहाँ तक पहुँचे तुम? क्यों रे बंदरिया, इंतजार नहीं हो रहा है क्या? जल्दी आओ ना भैया, जोरों की प्यास लगी है और पेट में चूहे कबड्डी खेल रहे हैं। लेकिन आज के दिन तुम्हें राखी बांधे बिना कैसे खाऊं? तो फिर अच्छा है, सोच रहा हूँ आज नहीं आऊँ और तू भूखी भूखी बंदरिया से चूहिया बन जा। बे भैया बे। मेरे दुलारे भैया तुझको